नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, सालों पुरानी खांसी को मिनटों में दूर करते हैं अनार के छिलके। जी हाँ, यह है आज का हमारा टॉपिक आप सभी के लिए। बदलते लाइफस्टाइल और मौसम के चलते अधिकतर लोगों को खांसी होने की शिकायत रहती है। लंबे समय से चली आ रही खांसी यकीनन आपको पूरी तरह से दुखी करती होगी। ऐसे में जितनी जल्दी हो सके आप इससे छुटकारा पाने की सोचते हैं। खांसी सामान्यतः जुकाम और फ्लू का साइड इफेक्ट होती है। कई बार एलर्जी के चलते भी खांसी हो जाती है। देखा जाए तो खांसी कई तरह की होती है। आजकल सर्दियों का मौसम है, यानी कि ठंड के कारण होने वाली खांसी सामान्य होती है। ऐसी खांसी डॉक्टरों द्वारा बताई गई दवा या कोई प्रचलित सिरप लेकर सही हो जाती है। कई लोगों को सालों पुरानी खांसी भी होती है, जिसे काली खांसी या सूखी खांसी भी कहते हैं। ये खांसी बहुत ही भयंकर होती है। काली खांसी में सांस फूलना, गले में बलगम आना, मुंह सूखना और थका हुआ महसूस होना मुख्य लक्षणों में से है। ऐसी खांसी वाले लोगों को दैनिक जीवन में बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। खराब खान पान और रहन सहन के चलते आजकल छोटे छोटे बच्चों को भी काली खांसी से पीड़ित देखा जा रहा है। अगर आप या आपकी जानकारी में किसी को ऐसी खांसी है तो आज हम इसके लिए एक घरेलू नुस्खा बता रहे हैं, जिससे आप फॉलो करके इससे जल्द ही छुटकारा पा सकते हैं। जी हाँ, अनार को खून बनाने और सेहत सुधारने के लिए वरदान कहा गया है। अनार के जूस या साबुत अनार खाने से न सिर्फ आपके चेहरे पर ग्लो आता है, बल्कि आप अन्य कई बीमारियों से भी बचते हैं। सिर्फ अनार ही नहीं, बल्कि अनार के छिलके भी किसी औषधि से कम नहीं है। काली खांसी या सूखी खांसी से पीड़ित लोग यदि अनार के छिलके खाना शुरू करेंगे तो इस बीमारी से बहुत जल्दी छुटकारा मिलेगा। अनार के छिलकों का सेवन करने से पहले इन्हें धूप में सुखा लें। सूखने के बाद इनका बारीक मिश्रण बना लें। रोज सुबह शाम एक एक चम्मच खाने से काफ़ी आराम मिलता है। आप चाय या गुनगुने पानी में डालकर भी इसका सेवन कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि अगर इससे आपको कोई फायदा नहीं होगा तो नुकसान भी नहीं होगा। नियमित रूप से अनार के छिलकों का सेवन करने से 15 दिन में ही असर दिखना शुरू हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, तो अनार का छिलका काली खांसी के लिए यानी कि सूखी खांसी के लिए बहुत ही उपयोगी औषधि है। बस इसका प्रयोग करते वक्त ध्यान रखें कि आपको निरंतरता रखनी होगी। ये नहीं कि एक बार खाया, 2 बार खाया, आप सोचे कि अरे यार ठीक तो हुआ नहीं। इतनी जल्दी नहीं ठीक होती है काली खांसी वैसे भी, तो इसलिए कुछ दिनों तक निरंतरता के साथ इस औषधि का प्रयोग करें। आप देखेंगे कि आप काली खांसी से छुटकारा पा चुके हैं। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।